हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त होम रेमेडी लेकर आई हूँ जिससे आप सर्दी खांसी ज़ुकाम के लिए आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम बहुत ही हेल्दी रेसिपी बनाने वाले हैं। इसके लिए हमने क्या किया है, एक पैन को रख लिया है जिसमें हम डालेंगे 2 गिलास पानी। कितनी भी पुरानी आपकी खांसी सर्दी बुखार हो ना, बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आप मेरे बताए तरीके से इसे ज़रूर से फॉलो कीजिएगा। अब पानी में हमने डाल दिया है 2 तेज पत्ता और 1 इंच अदरक का टुकड़ा हमने लिया है, जिसे हमें ग्रेट करके डालना है ताकि अदरक का जितना भी अर्क है वो सारा ही इसमें आ जाए। तो अच्छे से हम इसे ग्रेट करके डाल देंगे। अभी जैसे कि सर्दियों का मौसम चल रहा है तो फिर सर्दी ज़ुकाम हर घर में लगा हुआ है। इससे बचने के लिए आप इस तरीके से काढ़ा बना करके ज़रूर पीजिएगा। अदरक को हम ग्रेट करके डालते हैं ना, तो इसका सारा जूस इसमें आ जाता है और अदरक में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है, सर्दी ज़ुकाम के लिए स्पेशली। अब इसे हमने गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। अब इसमें हम डालेंगे 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी में बहुत सारे गुण होते हैं जो कि हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, तो इसे हमें ज़रूर डालना है। इसके बाद हमने डाला है 1 पिंच काला नमक, अजवाइन डालेंगे हम। सारी ही चीज़ें हम डाल रहे हैं जो कि हमारी सर्दी खांसी को भगाने के लिए बहुत ही रामबाण नुस्खा तैयार होगा। तुलसी के हम पत्ते डाल देंगे, 10 से 12 पत्ते हमने अच्छे से धुल करके इसमें डाल दिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे गुड़। इस तरीके से आप एक बार बना करके देखिएगा, इससे आपको टेस्ट में भी बहुत ही अच्छा लगेगा और आपको सर्दी खांसी ज़ुकाम बुखार से भी बहुत ही ज़्यादा राहत मिलेगा। अब हम क्या किए हैं, 4 से 5 लौंग और 8 से 10 काली मिर्च के टुकड़े लिए हैं। एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है जिसको हमें क्या करना है, इस तरीके से कूट कर डालना है। कोट करके डालेंगे तो जिसका भी जितना भी फ्लेवर होगा ना, वो बहुत ही अच्छे से इसमें आ जाएगा। ये देखिए, इस तरीके से इसे दरदरा सा हमें कूट लेना है और इसे हम इसमें डाल देंगे ताकि इसके जितने भी गुण हैं वो सारे ही इसमें आ जाए। देखिए, इस तरीके से हमें दरदरा सा कूट लेना है। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोज़ आपके लिए डेली लाती रहूँ। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिले। अब देखिए, इस तरीके से हमें सारी ही चीज़ों को मिक्स कर लेना है जब तक कि इसमें बॉईल ना आ जाए। हम इसे गैस का फ्लेम हमने तेज़ किया है। अब जैसे ही इसमें उबाल आने लगे, इसे धीमी आंच करके हमें इसे खूब अच्छे से पकाना है ताकि जितना जो 2 गिलास हमने पानी लिया है वो पक करके आधा हो जाना चाहिए, 1 गिलास के करीब हो जाना चाहिए, इतना हमें इसे पकाना है। ये देखिए, पकते पकते इसका जितना भी इसमें गुण है वो सारे ही इसमें उतर चुके हैं काढ़े में। गैस का फ्लेम हमें धीमा ही रखना है। इसे बनाने में हमें बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है, आराम से इसे हमें पकने देना है, तभी ये फ़ायदा करेगा। ये देखिए, इस तरीके से हमने इसे पूरी तरीके से पका लिया है। अब आप इसे दिन में 2 से 3 बार पीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा इससे। आपको गरम-गरम सिप करके ही इसे पीना है, ठंडा करके बिल्कुल भी नहीं पीना है। तो देखिए, हमारा बहुत ही बेहतरीन काढ़ा बन करके तैयार है। आज की वीडियो आपको कैसी लगी फ्रेंड्स, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।